খেলা হবে খেলা হবে খেলা হবে ভাঙা ভাঙা বলে খেলা হবে ভাঙা বলে খেলা হবে ব্যাট বল খেলা হচ্ছিল না হইবে উন্নয়নের খেলা হবে উন্নয়নের খেলা হবে খেলা হবে উন্নয়নের খেলা হবে বিকাশ বাবু নন্দ বাবু খেলা দেবে এই মাঠে वक्त में मैं पूर्वा मिदनापुर में हूं और मरिश्दा गांव में हूं जो ग्राम है और यहां पे अभी अभी दीदी का सभा जो ख़त्म हुआ है। आइए उनके जो लोग हैं मैं उनसे बात करने की कोशिश करता हूं कि यहां का फिजाओं में सियासत का जो फिज़ा है किस तरह से है, मैं ये इनसे पूछने की कोशिश करूंगा। दादा यहां पे अभी सभा हुआ था, क्या बोला दीदी ने, क्या कहा? এবারে নির্বাচনটা বিধানসভা নির্বাচন, সেই নির্বাচনে আমাদের সর্বভারতীয় নেত্রী মমতা ব্যানার্জি প্রত্যেকটি বিধানসভা ক্ষেত্র ধরে ধরে যে নির্বাচনী প্রচার হচ্ছে, ও যে চুনাব হ্যাঁ ও চুনাব কা যে প্রচার থা আজ উত্তরকান্থি বিধানসভা ক্ষেত্র মে, তো দিদি নে বলা, দিদি বাঙ্গাল মে যে উন্নয়ন চল রায়, এই উন্নয়ন কে সুনিশ্চিত করনা হ্যায়, গাঁও মে ঘর ঘর মে যে ডেভেলপমেন্ট চল রায় সেই ডেভেলপমেন্ট কে সুনিশ্চিত করনা হ্যায়। এই চুনাব মে जो प्रतीक है तृणमूल कांग्रेस का घासेर ऊपर जोड़ा फूल प्रतीक, प्रतीक में वोट देना है। तृतीय बारे मुख्यमंत्री करना है ममता बनर्जी का, सही शपथ आज के हर आदमी ने सभा से इस असेंबली में कौन है आपके ये जो एमएलए है? उत्तरकांती का प्रार्थी है तरुण कुमार जाना। अच्छा वो है तो यहाँ पे अभी जो क्या इस तरह से पहले से वो है कि इस बार बनाएगा? नहीं इस बार नया नया नया। अच्छा तो इससे पहले जो टीएमसी की सरकार जो यहाँ काम कर रही थी कैसा कर रही थी, ठीक हो रहा था? काम कर रहा है तो अच्छा काम कर रहा है, 2011 साल से बहुत अच्छा काम किया दीदी, इसीलिए बांग्लार हर आदमी रेडी है वोट देने के लिए दीदी के। भारतीय जनता पार्टी करने के लिए जनता पार्टी कहती है कि 200 सीट लाएंगे, क्या वाकई में सही बात है? वो भारतीय जनता पार्टी का बंगाल में कोई चिन्ह नहीं है, डेवलपमेंट का भी कोई चिन्ह नहीं है, तो इसीलिए बंगला आम आदमी रेडी है, ममता बनर्जी के पास है, उन्नयन का पास है, शांति का पास है, एवं सर्वभारतीय तृणमूल नेत्री तृतीय बार मुख्यमंत्री है। यहाँ पे बंगला में अभी एक स्लोगन मैंने देखा, बहुत सारा जगह स्लोगन लगा हुआ है कि निजर मे के चाय, तो हम आपके पीछे जो महिला है उनसे भी मैं पूछने की कोशिश करूंगा। मैडम इधर आइए, निजर मे के चाय, तो कि एटा जो स्लोगन आछे আপনি কি বলতে পারবেন বলুন? দাদি একটু একটু ঠিক কথা বলবেন, বলুন বলুন না, বাংলাতে বলুন, আমি বাংলা জানি তো। হ্যাঁ বাংলা নিজের মেয়েকে চাই। হ্যাঁ আপনি চান কি না? হ্যাঁ আমি তো অবশ্যই চাই, বিশেষ করে আমাদের মমতা মানে মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের যে উন্নয়ন, সেই উন্নয়নগুলোর মধ্যে সবথেকে বেশি উন্নয়নটা পেয়েছে কিন্তু মহিলাদের জন্য। মহিলাদের আজকে সামাজিক স্বীকৃতি থেকে আরম্ভ করে মেয়েদের যে স্বাধীনতা, মেয়েদের যে সুরক্ষিতর একটা ব্যবস্থা, যেটা আমরা আমাদের সারা ভারতবর্ষের ভেতর আমাদের পশ্চিমবঙ্গ কিন্তু মহিলা সুরক্ষায় প্রথম স্থান অধিকার করেছে এবং সারা মানে বিশ্বে কিন্তু আমাদের আমাদের দেশ এক থেকে পঞ্চম নম্বরেই আছে নারী সুরক্ষার দিক থেকে। তো সেই দিক থেকে আমাদের যিনি নারীদের যে স্বাধীনতার পুনর্বাসন অর্থাৎ তাদের মুক্তি, তাদের মানে সমাজের স্বীকৃতি সম্মান এবং স্বাধীনতার সেটা সেই বলতে ভারতীয় জনতা পার্টি লিডার বলছে কি এখানে অত্যাচার হচ্ছে মহিলার মধ্যে, কি বলতে পারবেন আপনি বলুন? মহিলাদের হ্যাঁ অত্যাচার হচ্ছে, বলাৎকার হচ্ছে, বলুন। এটা তো মানে সম্পূর্ণ মিথ্যা কথা, কারণ আপনারা দেখেছেন যে সব রাজ্যে বিজেপি শাসিত রাজ্যগুলোতে যেমন উত্তরপ্রদেশ থেকে আরম্ভ করে অসম ত্রিপুরা সব রাজ্যইতে যান যে মেয়েদেরকে কিভাবে ধর্ষণ করে মানে জ্যান্ত অবস্থায় পুড়িয়ে মেরে ফেলা হচ্ছে, তো বাংলায় তো সে ধরনের নাই, তো দু একটা ঘটনায় কিন্তু অপরাধীদের মানে সাজা তো অবশ্যই এবং জেলও পর্যন্ত হয়, তো সেদিক থেকে আমরা আমরা পশ্চিমবঙ্গ মানে আমরা এখনো পর্যন্ত এই নির্বাচনী প্রচারে আমরা এখন 10টা থেকে 11টা সময়েও আমরা সুরক্ষা মানে সুরক্ষিত অবস্থায় বাড়িতে পৌঁছাতে পারি। ইয়াহ পে দেখ সকতে হ্যায় কি ইয়াহ পে দিদি হি চাহিয়ে, দিদি হি চাহিয়ে, ইস তরহ কা নারে হ্যায় ইয়াহ পে, আর লোক দেখিয়ে জয় বাংলা, জয় বাংলা, জয় বাংলা, জয় বাংলা, দেখ সকতে হ্যায় কি ইস তরহ সে হোটা
यहाँ पे किसकी सरकार बनने वाली है ये बताइए। ममता जी का सरकार बनना है, कन्फर्म है। आपका जो एमएलए साहब है, एमएलए उनका बताइए, बनश्री मैती था तो क्या वो, लेकिन वो गद्दारी करने के बाद वो वापस निकल गया और बीजेपी में ज्वाइन कर गया। लेकिन हमारा ये न्यू पार्टी है, ममता बनर्जी सीएम है, लेकिन ममता बनर्जी 294 सीट में ममता बनर्जी पार्टी है। अच्छा, तो इसलिए ममता बनर्जी यहाँ पर जीतेंगे। ममता बनर्जी पूर्व मेदिनीपुर से जीतेंगे और पूर्व मेदिनीपुर से हम लोग सीएम, नेक्स्ट सीएम हमारा 2021 में जो चुना है तो उसमें जीतेंगे। अच्छा, पूरे बंगाल में लहर ममता दीदी का ही है क्या ये ममता जी? ममता ये वन एंड ओनली, उसका विकल्प नहीं है। लेकिन आपके आपके पार्टी से सारे लोग बीजेपी में क्यों जा रहे हैं? बहुत सारे लोग चले जा रहे हैं, छोड़ के क्यों जा रहे हैं बताइए। ये जरूरी था लेकिन समय का बात, समय में शुद्धिकरण जरूरी था। हमारा कुछ आदमी है जो डिफरेंट सीटों में चुना के जीतने के बाद वो दुर्नीति में दुर्नीतिग्रस्त हो गया। अच्छा, तो मेरा जे मेरा स्ट्रक्चर है, मेरा दलों का जो स्ट्रक्चर है, तो वो स्ट्रक्चर में वो थोड़ा सा अलग लाइन चुनने का माने चुनना था तो यहाँ पर वो शूट नहीं कर रहे। नहीं, बहुत अच्छा हिंदी बोल रहे हैं, ठीक है। हाँ, ठीक है। तो वो वापस गया, हम शुद्धिकरण में है। अभी बोल रहा है कि एक मशीन है जो चला जाता है, बीजेपी में चला जाता है, वो धूल के सफेद हो जाता है, सही बात है क्या? नहीं, वो तो है, वो तो सफेद मशीन है, वॉशिंग निर्मा बीजेपी सफेद मशीन है, वहाँ पर जो जाता है वो शुद्धिकरण साधु बन गए। अच्छा, देखिए मैं एक चीज और बता दूं, यहाँ पे खेला होबे बहुत नारा लगता है, खेला होबे ভাঙা ভাঙা পালা খেলা হবে ভাঙা পায়ে খেলা হবে ব্যাট বল খেলা হচ্ছিল না হইবে উন্নয়নের খেলা হবে উন্নয়নের খেলা উন্নয়নের খেলা হবে খেলা হবে উন্নয়নের খেলা হবে বিকাশ বাবু নন্দ বাবু খেলা দেবে এই মাঠে तो इस वक्त मैं दिखा दूं, अभी अभी सभा जो खत्म हुई थी, मैं यहाँ पे दिखा दूं आपको, ये ग्राउंड रिपोर्ट है कि इन लोग कह रहे हैं कि खेला होबे और फिर से एक बार जो है मुख्यमंत्री जो है ताज जो पहनेंगी वो ममता बनर्जी पहनेंगी, इस तरह इन लोगों का कहना है कि ममता दीदी ही चाहिए और कोई नहीं चाहिए। तो इस तरह से मैं बता दूं आपको, बहुत बहुत शुक्रिया। मरिष्ठा यहाँ गाँव है, ग्राम है, मैं इस वक्त मौजूद हूँ और यहाँ पे मैं खोज पड़ताल में निकला हूँ के बाद अभी जो यहाँ के गांव के लोग रहने वाले हैं, मैं उनसे सीधे मुखातिब होऊंगा कि क्या है यहाँ पे, आखिर सच्चाई क्या है इस गांव का। यहाँ पे ये आप इस गांव में रहते हैं, मरिष्ठा गांव में रहते हैं? जी, रहता हूँ। मरिष्ठा गांव का बताइए कि क्या यहाँ का रोड बना है? मरिष्ठा का रोड तो 116 नेशनल हाईवे भी अभी अच्छा है, वो जो 116 नंबर नेशनल हाईवे भी वो तो अच्छा है, वही रोड है। अच्छा, और गाँव में जो रास्ता है ना उसका काम अच्छा नहीं है। अच्छा, वो हजार लोग आदमी इधर उधर जाता है। शुभेंदु अधिकारी जो है यहाँ पे, क्या यहाँ पे आप लोगों के लिए कुछ काम किया है? हाँ, वो तो काम किया, वो तो हमारा विधायक नहीं था, वो तो हल्दिया का विधायक था। हाँ, ठीक है। इधर तो बोनस कौन है? इधर तो बनश्री मैती था। हाँ, तो वो काम किया और टीएमसी से था, तो सिरोधिकारी था, टीएमसी से, तृणमूल कांग्रेस से। हाँ, अभी तो काम किया है। हाँ, काम तो किया है। हाँ, थोड़ा बहुत काम किया है। हाँ, काम जो लोग उसका दल में है। हाँ, उन लोगों को काम मिलता है। हाँ, सब कुछ मिलता है, जो लोग विरोधी दल करता है उसको नहीं मिलता है। विरोधी दल मतलब कौन है? भारतीय जनता पार्टी जो करते हैं। जनता पार्टी तो आप किस पार्टी से ताल्लुक रखते हैं ये बताएं? हम लोग तो मजदूर आदमी। हाँ, हम लोग को तो पार्टी से लेना देना नहीं है, जो आपको काम करेगा उसी का। हाँ, जो हमारा काम करेगा उसके पास हम लोग है। अभी तक जो आपने बताया विधायक, वो काम किया है आपका विधायक? उधर हमारा जो सदस्य है। हाँ, वो नहीं काम कर रहा है, इसीलिए काम नहीं हुआ। अच्छा, विधायक तो इधर नहीं आएगा। अच्छा, काम करने इस गांव में अभी किसका पल्ला भारी है, टीएमसी का या बीजेपी? हमारे इधर तो बीजेपी का पल्ला भारी है। बीजेपी का कौन है यहाँ, बीजेपी के कौन है यहाँ पे अधिकारी? अभी तो शशांक मैती है इधर। शशांक मैती तो ये काम कर रहे हैं। और अभी जो प्रार्थी हुआ है सुमिता सिन्हा, वही प्रार्थी हुआ है। अच्छा, ये कब से है? कब से कौन प्रार्थी जो हुआ? हाँ? अभी जो विधानसभा हुआ। हाँ, उससे पहले कौन था बीजेपी का यहाँ?
बीजेपी का कोई नहीं था, नया अभी आया, नया आया है। तो आप लोग नया पे भरोसा करेंगे या पुराने पे भरोसा करेंगे? अभी तो नया पे भरोसा कर रहा हूँ, क्योंकि वो 10 साल था, बेकार लोगों को काम नहीं मिला है, और जिस दिन नया दल आएगा तो कुछ काम धंधा मिल जाएगा, शिल्प होगा तो काम होगा। अच्छा, ममता बनर्जी का जो है यहाँ पे बहुत सारा स्कीम आया है, स्वास्थ्य साथी है, बहुत सारा कन्याश्री है, तो ये सारी चीज है, उसका क्या लाभ उठा रहे हैं आप लोग? नहीं, वो तो हम लोग को नहीं मिल रहा है। नहीं मिला क्यों? अभी तो देखिए जो स्वास्थ्य साथी है तो सबको कार्ड मिल रहा है, आपको क्यों नहीं मिला? स्वास्थ्य साथी कार्ड मिला है। अच्छा, और तो वो सब स्कीम जो है पढ़ाई लिखाई का, जब बच्चे बड़े बड़ी हो जाएगी लड़की तब उसको मिलेगा, तो इस तरीके से स्वास्थ्य साथी कार्ड तो मिला है। और काम हो रहा है क्या उससे? काम कभी तबीयत खराब होता है तो कभी गया? तबीयत तो खराब नहीं हुआ, अभी नया नया हुआ है, 2 महीना 1 महीना ऐसा हुआ। अच्छा, इससे पहले नहीं था। ये गांव के लोग, आपके गांव के लोग जो हैं क्या बोलते हैं कि किसको देंगे, टीएमसी को वोट देंगे या भारतीय जनता पार्टी? कुछ लोग भी बोलता है टीएमसी को देगा, कुछ लोग। कितना लोग, ज्यादा तादाद किसका? हमारा इधर पल्ला भरी बीजेपी का है। बीजेपी का है। देखिए, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो ये गांव है, मैं आपको सही पड़ताल करके बता रहा हूँ कि यहाँ पे जो मैं आया हूँ, अभी सभा से लौटा हूँ, ममता बनर्जी का जो सभा था उससे मैं लौटा हूँ, और यहाँ पे मैं ये पड़ताल करने के लिए निकला हूँ कि यहाँ पे जो है मरिश्दा गांव में यहाँ पे एक ग्राउंड रिपोर्ट कर रहा हूँ, एक सही पड़ताल करने आया हूँ कि लोग यहाँ छोटे मोटे जो कारोबारी है, जो खीरा बेच रहे हैं, तो खीरा जो बेचते मैं उनसे पूछा, यहाँ पे मैंने खीरा भी खाया और उनसे पूछने की कोशिश किया कि आप बताइए इस गाँव में जो है, आपके इलाके में जो है, पल्ला किसका भारी है? उन्होंने जो कहा वो आपने सुना। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया।